يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین و سامعین، اللہ جل مجدہ کی توفیق سے آج مقام رسالت اور حجیت حدیث کے موضوع پر ہماری سلسلہ وار گفتگو کی تیسری نشست ہے. پچھلی نشست میں میں نے اپنی بات یہاں پر ختم کی تھی کہ وہ اورینٹلسٹس اور مستشرقین، یعنی وہ مغربی محققین جنہوں نے اسلام پر اور مشرقی مذاہب اور ادیان پر اور مشرق کی تہذیب و ثقافت پر، مشرق کی سیولائزیشن پر، کلچر پر، ریلیجن پر تحقیق کی ہے، اور بطور خاص انہوں نے کنسنٹریٹ کیا ہے، اپنا ایمفسائز کیا ہے اسلام کی سٹڈیز پر، اس وجہ سے ان کو مستشرقین کہتے ہیں. تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ حجیت حدیث اور حجیت سنت کے انکار کا جو فتنہ محدود پیمانے پر مگر اپنے اثرات کے اعتبار سے اس نے وسیع سطح پر ذہنوں کو متاثر کیا ہے، یہ اوریجنیٹ کہاں سے ہوا، اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی، اس کی بنیاد اور اس کی اساس کیا ہے. تو میں نے کہا کہ بنیادی طور پہ یہ ایک امپورٹڈ فتنہ ہے جو بعض متعصب مستشرقین نے، اورینٹلسٹس نے، جن کی ریسرچ اسلام کے اوپر دیانتدارانہ نہیں تھی، غیر جانبدارانہ نہیں تھی، نیوٹرل نہیں تھے، بلکہ ان کی تحقیق معاندانہ تحقیق تھی، مخالفانہ تحقیق تھی، اور یا بعض لوگوں کی تحقیق کم علمی اور معلومات کی، اطلاعات کی، مطالعہ کی کمی اور تحقیق کی کمی اور وہ اسلام کے اوریجنل سورسز اور وہ ایک پورا کا پورا وسیع تر مواد جو مطالعہ طلب تھا اس تک ان کی رسائی کا نہ ہونا، تو یہ علم اور اطلاع کی کمی بھی بعض لوگوں کا سبب بنی کہ وہ اس تصور کو ڈیولپ کر بیٹھے. تو انہوں نے اس کے اوپر پچھلی چونکہ ایک صدی میں کام کیا، لکھا، قرآن کی نسبت، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی نسبت، آپ کے نبی اور آپ کے رسول ہونے پر، اور قرآن
کہ منزل من اللہ کتاب، اللہ کی وحی ہونے پر، پھر قرآن کی ترتیب و تدوین پر، لکھے جانے پر، مرتب ہونے پر، پھر احادیث نبوی پر، پھر بطور رسول حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رول پر، آپ کی ذمہ داری پر، آپ کے فرائض پر، آپ کی رسپانسبلٹی پر، آپ کا سکوپ کیا تھا۔ تو اس قسم کے جملہ مضامین پر جب انہوں نے لکھا تو اتنی ہرزہ سرائی کی، اتنا زہر اگلا یا اتنے مغالطے پیدا کیے، اتنی غلط فہمیاں پیدا کیں اور اتنے غلط کانسیپٹس انہوں نے دیے کہ جس سے بہت سے ذہن اپنی کم علمی اور بے بضاعتی کی وجہ سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ تو جب ان کی کتابوں کو ہم سٹڈی کرتے ہیں تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا بطور نبی اور رسول کے جو رول ہے وہ تین چیزوں میں مجموعی طور پہ محصور کر دیتے ہیں، کنفائن کر دیتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بطور رسول، بطور پروفٹ یا میسنجر، صرف پیغام رساں، اللہ کا پیغام یا وحی پہنچا دینے والا، اور اس کے علاوہ ان کی کسی اور ذمہ داری کا وہ اقرار و اعتراف نہیں کرتے، مگر یہ بھی اس صورت میں ہے اگر وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سچا نبی اور رسول مانیں۔ بیشتر مستشرکین کا پرابلم تو یہ ہے، جو زیادہ متعصب ہیں، کہ وہ تو ان کو نبی اور رسول ہی نہیں مانتے، ان کا تو حضور علیہ السلام کی نبوت اور رسالت پر بھی اعتماد اور اقرار نہیں ہے، شکوک و شبہات کریٹ کرتے ہیں، اور حضور کی نبوت اور رسالت کو معاذ اللہ حضور کا ایک کلیم، حضور کا ایک دعویٰ قرار دیتے ہیں، پھر اس پر تنقید کرتے ہیں، تاکہ مسلمان امت کے ذہنوں میں اس نبوت و رسالت کے بنیادی عقیدے کی نسبت بھی شکوک و شبہات پیدا ہوں۔ وہ نزول وحی پر بھی اعتماد نہیں رکھتے، اس کو وہ ایک انٹرنل انسپائریشن، ایک اندر کی ارج، ایک اندر کی کیفیت قرار دیتے ہیں معاذ اللہ، کہ اللہ کی طرف سے کوئی باقاعدہ وحی ان پر آتی تھی، وہ تو اس کو بھی نہیں مانتے۔ تو جب سرے سے وہ حضور کی نبوت و رسالت کو نہیں مانتے، بنیادی طور پہ وہ وحی الہی کو ہی نہیں مانتے کہ حضور علیہ السلام پہ اتری، تو پھر پیغمبرانہ حیثیت سے حضور کی احادیث کو اور حضور کی سنت کو کیا مانیں گے، اور اس کی اتھاریٹیونیس کو کیا مانیں گے، اس کی حجیت کو کیا مانیں گے، تو لا محالہ پھر اس کی تدوین، اس کو کیسے مانیں گے۔ لہذا پھر وہ اپنے اس بنیادی تھیسس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے جگہیں تلاش کرتے ہیں، مقامات تلاش کرتے ہیں، کہ کس کس جگہ سے، کس کس راستے سے، کس کس جہت اور ڈائریکشن سے وہ حملہ کر سکتے ہیں مسلمانوں کے عقیدے اور ایمان اور ان کے اعتماد پر، اور شک و شبہ کی دراڑ پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ ان کا بیسک پرابلم ہے۔ لہذا یہ کوئی فخر کی بات مسلمان اسکالرز کے لیے یا محققین اور مفکرین کے لیے نہیں ہے کہ وہ اسلام کو ان کے ذریعے سے اور ان کی تحریروں کے ذریعے سے سمجھیں اور اس کو پھر آگے نئی نسل تک پہنچانے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ سارا کنفیوژن ہے، ایک اندھیرا ہے جو مبنی پر انکار ہے، بد اعتقادی پر مبنی ہے، حضور علیہ السلام سے عناد اور عداوت پر مبنی ہے، اسلام دشمنی پر مبنی ہے۔ وہ کبھی بھی اسلام کی نسبت، خواہ وہ لٹریری ہسٹری ہو اسلام کی، خواہ وہ حدیث اور سنت کی ہسٹری ہو، خواہ حضور علیہ السلام کی اپنی سیرت طیبہ ہو اور اسلام کے 23 برس کا وہ زمانہ ہو آقا علیہ السلام کا، تو وہ کسی ایک جہت پر بھی اپنی رائے غیر جانبدارانہ اور دیانتدارانہ نہیں دیتے۔ تو اب میں اس لیے اس مفروضے پر بات کر رہا ہوں، اس پریزمپشن پہ، کہ ان میں سے جنہوں نے حضور علیہ السلام کو اگر بطور نبی اور رسول کے ایکسیپٹ بھی کیا ہے تو ان کا رول محدود رکھا ہے بس پیغامبر کے طور پر، اور لفظ میسنجر، انگلش جو ایک زبان کا لفظ ہے، وہ بھی بنیادی طور پہ اتنا ہی کانسیپٹ آگے کنوے کرتا ہے، اور وہ جو پورا کا پورا تصور رسالت ہے جو ہمیں قرآن سے ملتا ہے، وہ تصور لفظ میسنجر ان اٹس ٹوٹیلیٹی اپنے اندر کیری نہیں کرتا۔ پھر دوسرا رول جن لوگوں نے بیان کیا وہ حضور علیہ السلام کا صرف مذہبی مصلح کے طور پر، ایک ریلیجیس ریفارمر کا رول سوسائٹی میں، بس ریلیجیس ریفارمر کے طور پہ۔ تیسرا رول بعضوں نے بیان کیا ایک آربیٹریٹر کا،
कि इसीलिए आका अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और वो मुख्तलिफ कबाइल के दरमियान जो इख्तलाफात थे, जंगें थीं, झगड़े थे, कत्ल गारत गरी थी, ताकि मुसालहत का रोल प्ले करें, मुसालहाना किरदार अदा करें, सालसी का किरदार अदा करें, आर्बिट्रेटर। और फिर उसके बाद वो कहते हैं माज़ुल्लाह के ये वो बेसिक किरदार था जिसके लिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। और फिर जो रफ्ता रफ्ता 10 साल मदनी दौर में पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने गेन कर ली माज़ुल्लाह, तो वो ताकतवर हो जाने की वजह से, अपनी हुकूमत मुसल्लत कर देने की वजह से और मिलिट्री पावर की वजह से जब पावरफुल हो गए, ताकतवर हो गए, तो फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने आज खुद लॉ गिवर का, कानून और शरीयत देने वाले का भी रोल अपना लिया, अज्यूम कर लिया। अगर इस कंसेप्ट पे आपको क्लैरिटी हो जाए तो फिर उनकी बकाया पूरी तहकीक की हकीकत खुल जाएगी कि उसकी तहकीक के अंदर बकाया क्या दयानत होगी। अब इस पर मैं आपको रेफरेंस देना चाहूँगा ताकि कॉन्सेप्ट जो कुछ मैंने कहा ये क्लियर हो जाए कि वो किस अंदाज से इस तसव्वुर को आगे पेश करते हैं। अब ये किताब इस वक्त जो मेरे हाथ में है ये जोसेफ शेख्ट की है। ये बात भी जहन में रख लें कि ये जो मुस्तशरिकीन का नुक्ता नज़र इस्लाम पर, कुरान पर, हदीस पर, इस्लामी फ़िक्ह पर, इस्लामिक लॉ एंड ज्यूरिसप्रूडेंस पर जितना भी डेवलप हुआ है उसका सबसे पहला मुसन्निफ मगरबी दुनिया में, सबसे पहला मुसन्निफ जिसने जो थ्योरी का फाउंडर है, जिसने फाउंडेशन रखी है, वो एक जर्मन स्कॉलर है, मुस्तशरिक है, और उसका नाम है इग्नास गोल्डज़िहर। जर्मन जुबान में इंग्लिश किताब उसने लिखी और बाद में फिर वो इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई। और फिर उसका फॉलोअर है दूसरा शख्स, उसका नाम जोसेफ शेख्ट है। ये दो फाउंडर हैं इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट के। और आज तक जिसने भी इस थ्योरी को, जो इस्लाम के खिलाफ जहनों को प्रागंदा करने वाली थ्योरी, इसको जितना भी आगे डेवलप किया, प्रोपेगेट किया आज के दिन तक, जिन जिन लोगों ने, वो दरअसल इन्हीं के फॉलोअर हैं या इन्हीं के मकतब फ़िक्र के पैरोकार हैं। तो ये जोसेफ शेख्ट की किताब जो बराह रास्त मेरे पास है, एन इंट्रोडक्शन टू इस्लामिक लॉ, ये किताब है, मारूफ है, लंडन प्रेस से छपी हुई है। तो इसके इसका चैप्टर 3 है, मुहम्मद एंड द कुरान। इसके चैप्टर 3 पे अब मैं इस किताब के पेज 11 को पढ़ रहा हूँ। ये चारों चीज़ें जो मैंने अभी तक बयान की हैं, ताकि उनको मैं वाजे करूँ आपके सामने इन्हीं की अपनी तहरीरों की शक्ल में, ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो। ये भी जहन में ख्याल ना जाए कि मुस्तशरिकीन ने पता नहीं ऐसा कहा है या नहीं कहा। रिसर्चर्स में, हम मुस्तशरिकीन की जब बात करते हैं तो वेस्ट के रिसर्चर्स हैं, जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं, जो अथॉरिटीज़ तसव्वुर किए जाते हैं। तो वो इस पे लिखते हैं हुज़ूर अलैहिस्सलाम का रोल क्या था। हिज एम एज ए प्रॉफिट वाज नॉट टू क्रिएट ए न्यू सिस्टम ऑफ लॉ, इट वाज टू टीच मेन हाउ टू एक्ट, व्हाट टू डू एंड व्हाट टू अवॉइड इन ऑर्डर टू पास द रेकनिंग ऑन द डे ऑफ जजमेंट एंड टू एंटर पैराडाइज। दिस इज व्हाई इस्लाम इन जनरल An Islamic law in particular is a system of duties comprising ritual, legal and moral obligations on the same footing and bringing them all under the authority of the same religious command. तो एक तो क्लियर कर दिया उन्होंने कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बारे में उनका कॉन्सेप्ट ये है कि कोई न्यू सिस्टम ऑफ लॉ देना ये उनका एज ए प्रॉफिट रोल ही नहीं था। वो सिर्फ उनको इतना टीच करना था कि इंसानों का बिहेवियर क्या हो, क्या करें क्या ना करें, ताकि आखिरत में उनकी बख्शिश हो सके। तो ये एक स्पिरिचुअल और मॉरल रिफॉर्मर का कॉन्सेप्ट इसमें दे रहे हैं। फिर मैंने जो आपको आगे बात की मजहबी रिफॉर्मर के हवाले से, ये इसी चैप्टर नंबर 3 के बिगिनिंग में वो कहते हैं मुहम्मद had emerged sallallahu alaihi wasallam in Mecca as a religious reformer
फिर आगे करते हैं, ही वॉज इन्वाइटेड टू मदीना इन 622 आफ्टर क्राइस्ट एज एन आर्बिटर और आर्बिट्रेटर इन ट्राइबल डिस्प्यूट्स एंड एज द प्रॉफिट ही बिकेम द रूलर लॉ गिवर ऑफ ए न्यू सोसाइटी ऑन ए रिलीजियस बेसिस। फिर वो इसको आगे बयान करते हैं, यानी यहां के वो सिर्फ एक आर्बिट्रेटर के तौर पे, एक हाकिम हकम के तौर पे, जिसको वो कुरान मजीद से डिराइव भी करते हैं आ गया था, हकम के तौर पे इनवाइट किए गए थे सालिस के तौर पे, लेकिन बतौर प्रॉफिट वो जो नई सोसाइटी उन्होंने बनाई रिलीजियस बुनियादों पर वो रूलर हो गए और लॉ गिवर का रोल उन्होंने ले लिया। फिर वो कहते हैं मोहम्मद कंटिन्यू टू एक्ट इन द फंक्शन ऑफ ए हकम एंड द कुरान प्रिस्क्राइब्ड द अपॉइंटमेंट ऑफ ए हकम। अब देखिए कि बतौर हकम वो हैसियत क्या बनाना चाहते हैं। एंड द कुरान प्रिस्क्राइब्ड द अपॉइंटमेंट ऑफ ए हकम ईच फ्रॉम द फैमिलीज ऑफ द हस्बैंड एंड ऑफ द वाइफ इन केस ऑफ मैरिटल डिस्प्यूट्स। वेन एवर द कुरान स्पीक्स ऑफ द प्रॉफिट्स जुडिशियल एक्टिविटी द वर्ब हकमा एंड इट्स डेरिवेटिव्स आर यूज्ड, वेयर एज द वर्ब कदा फ्रॉम विच द टर्म कादी वाज टू बी डिराइव्ड रेफर्स इन द कुरान जनरली नॉट टू द जजमेंट ऑफ ए जज। अब तो यहां फिर वो ये भी बयान करते हैं कि जितने अल्फाज ऐसे आए हैं हकमा के, तहकीम के, युहक्किमूनक के, उससे मुराद बस बतौर सालिस के, बतौर हकम के, आर्बिट्रेटर के डिसीजन देना है, बतौर जज एक डिसीजन देना मुराद नहीं है। और फिर वो मिसाल देते हैं जैसे कुरान में ये हुक्म है कि अगर मियां बीवी के दरमियान इख्तलाफ हो जाए तो शोहर भी अपनी फैमिली से एक सालिस लाए और बीवी भी सालिस लाए ताकि बैठ के वो उनके मैरिटल डिस्प्यूट्स को, खानदानी झगड़ों को चुका दें। ये मिसाल के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम किस पोजीशन को क्लियर कर रहे हैं। फिर आगे वो कहते हैं हिज पोजीशन एज ए प्रॉफिट हाउ एवर बैक्ड इन द लेटर स्टेजेस ऑफ हिज कैरियर इन मदीना बाई ए कंसिडरेबल पोलिटिकल एंड मिलिटरी पावर gave him a much greater authority than could be claimed by an arbitrator. He became a prophet lawgiver. जो मैंने पहले बात आपको समझा दी कि हैसियत उनकी आर्बिट्रेटर की थी माजल्ला, मगर चूंकि उनको पोलिटिकल अथॉरिटी मिली और मिलिटरी पावर उनको हाथ में आई तो इसकी वजह से उन्होंने अपनी हैसियत को आर्बिट्रेटर यानी सालिस से बढ़कर प्रॉफिट लॉ गिवर की हैसियत तक अपने आप को पहुंचा दिया। इसलिए वो कहते हैं कि हिज अथॉरिटी वॉज नॉट लीगल बट फॉर द बिलीवर्स रिलीजियस एंड फॉर द ल्यूकवाम पॉलिटिकल। तो हुजूर की अथॉरिटी को वो लीगल नहीं कहते, मानने वाले मुसलमानों के लिए रिलीजियस थी, बस मजहबी थी, और बाकी कॉमन पीपल जो थे, बाकी कबाइल और इलाके के लोगों के लिए पॉलिटिकल थी, क्योंकि उन्होंने उनको हेड बनाया था। ये वो कंसेप्ट तो मैंने जोसेफ शेख्ट का आपको इसके हवाले से इतना दिया है, आगे फिर इसका रेफरेंस आएगा, मैं आगे बात करता हूं। इसके बाद वो माजल्ला जब हुजूर अलैहिस्सलाम की हैसियत ये मुतय्यन कर दी तो नेक्स्ट फिर उसी से सुन्नत का तसव्वुर डिराइव होता है। तो सुन्नत का वो तसव्वुर जो हमारे यहां है, जो सुन्नत का कंसेप्ट हम अपने पास रखते हैं, इसी तरह यहां एक बात ये भी ज़हन में रख लें कि मैंने कहा कि उनका इस पूरे तसव्वुर की असास ये है कि वो तो हुजूर अलैहिस्सलाम की नबुव्वत और रिसालत का ही अकीदा नहीं रखते, और खुदा न खास्ता ऐसे ऐसे कलिमात उन्होंने लिखे हैं जो हमें तो ज़ेब ही नहीं देते कि हम उनको रिपीट करें। वही को उन्होंने बड़े गलत तरीके से बयान किया है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का कोई बदबख्त उसको कोई मरज़ बनाता है, कोई बदबख्त कुछ और क्लेम करता है, कोई उसको किसी और तरीके से इंटरप्रेट करता है। तो चूंकि नबुव्वत और रिसालत का तसव्वुर ही उनके यहाँ दुरुस्त नहीं है, इस वजह से फिर आगे सुन्नत और शरीयत के बारे में जो आकाम दिए उनके बारे में उनका कंसेप्ट कभी भी
उस सही ट्रैक पे नहीं हो सकता था जो अहले ईमान का है। यह किताब है दूसरी मेरे पास, इंट्रोडक्शन टू द कुरान, और यह W. मॉन्टगोमरी वाट की है और रिचर्ड बेल, दोनों ने जॉइंटली लिखी है किताब। उसके सेकंड चैप्टर में मोहम्मद प्रोफेटिक एक्सपीरियंस पर मैं सिर्फ आपको कैप्शंस बयान करना चाहूंगा। आगाज करते हैं क्रिटिसिज्म ऑफ द क्लेम टू प्रोफेटहुड, कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो नबुव्वत का दावा किया तो उसके ऊपर उस तनकीद को बयान करते हैं, और ये वो तरीके हैं कि सब्जेक्ट कायम करके कि जिस तरह वो शकूक और शुभात एक कॉमन जो रीडर है मुसलमान उसके जहनों में पैदा करते हैं। दूसरा फिर डिस्क्रिप्शंस ऑफ रेवोल्यूशन एंड प्रॉफिटहुड, फिर वही की माहियत पर गुफ्तगू करके, नटशेल ये है कि वही के वही होने का ही इनकार करते हैं। और फिर उसको हाइपोथेसिस डिक्लेयर करते हैं, फिर वो कंसेप्शन ऑफ द प्रॉफिटिक फंक्शन तीसरे सेक्शन में, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोल है और उसका तसव्वुर है बतौर नबी के, उसके ऊपर रसूल के माना को, बशीर और नज़ीर को, मुज़क्किर को और नबी को डिस्कस किया है हर एक जगह, और हर हर लफ्ज़ के लुगवी माना को लेकर फिर उन्होंने पूरे के पूरे तसव्वुर को मस्त करके रख दिया है, और इंतहाई मुतासिबाना ताबीरात देकर इस तरह की तहरीर और ये कंसेप्ट डेवलप किया है ताकि माज़ल्ला पढ़ने वाले मुसलमान सादा लॉ रीडर जो है उसके जहन के अंदर बुनियादी अकीदा नबुव्वत और बुनियादी तसव्वुर रिसालत में ही दरार पड़ जाए। जब बेसिक कॉन्सेप्ट ये है तो उनसे आगे क्या तवक्को की जा सकती थी कि वो एक जेन्युइन न्यूट्रल रिसर्चर के तौर पे इस्लाम और सुन्नत और हदीस के बारे में सही व्यू पॉइंट पेश करते। इसकी वजह से जो कंसेप्ट उन्होंने डेवलप किया वो फिर कॉन्सेप्ट ये है, वो कहते हैं कि सुन्नत, अब ये तो नबुव्वत और रिसालत का तसव्वुर था, अब चूंकि नबी और रसूल को तो उन्होंने जेन्युइनली तस्लीम नहीं किया और माज़अल्लाह हुजूर के स्टेटस को लीगैलिटी देने को तैयार नहीं है, जेन्युइननेस देने को तैयार नहीं है, तो फिर सुन्नत को क्या वो शरी हैसियत देंगे। लिहाजा सुन्नत पर जो कमेंट किया जिस वजह से हुज्जियत सुन्नत और हुज्जियत हदीस के इनकार का फितना पैदा हुआ, वो ये एस्टेब्लिश करते हैं और पूरा जोर अपनी किताबों में ये दो मुसन्निफ बतौर खास जिनको मैंने कोल्ड किया, गोल्डज़हर और जोसेफ शेख्ट, और फिर बाकी मुसन्निफ जिन्होंने इनको फॉलो किया है, वेस्टर्न स्कॉलर्स और ओरिएंटलिस्ट, वो ये कॉन्सेप्ट देते हैं कि सुन्नत का जो हमारे यहां तसव्वुर है, और सुन्नत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि के कौल और फेल और अमल का नाम सुन्नत है, यह हदीस का तसव्वुर कि हदीस तकरी, हदीस कौली है, हदीस फेली है, हदीस तकरीरी है, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि के अकवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि के अफाल व आमाल, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि ने अगर किसी चीज को बरकरार रखा तो आपकी तकरीर, तो हुजूर का कौल, हुजूर का फेल व अमल और हुजूर की तकरीर, तकरीर का मतलब है टेसेट अप्रूवल, तो अगर किसी ने आपके सामने कोई काम किया और हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसको मना नहीं फरमाया तो आपकी खामोशी ने गोया उसको अप्रूव कर दिया, साइलेंट अप्रूवल है। तो हम तो इसको हदीस और सुन्नत का नाम देते हैं, और बिलउमूम जो हुजूर अलैहिस्सलाम के अमल से साबित हो उसको भी सुन्नत कहते हैं, लेकिन एट लार्ज कॉन्सेप्ट यह है कि अगर हुजूर अलैहिस्सलाम ने कुछ फरमा दिया तो वह भी सुन्नत के माना में आता है। अब वो और ये पूरी की पूरी यह कुरान मजीद की शरह है, इंटरप्रिटेशन है, और यहां जिन जिन इश्यूज पर कुरान साइलेंट है, खामोश है, वहां आका अलैहिस्सलाम ने अज खुद लॉ दिया है, हुक्म दिया है, अम्र भी दिया है, नहीं भी दिया है, हलाल के आकाम भी दिए हैं, हराम भी दिए हैं, तो यह हुजूर अलैहिस्सलाम कहीं कुरान के इंटरप्रेटर हैं और कहीं डायरेक्टली खुद लॉ गिवर हैं। मैं इसको आगे चलकर इंशाल्लाह एक स्टेज आएगी मैं पूरे सब्जेक्ट पर गुफ्तगू करूंगा और कुरान की रोशनी में। तो जब आका अलैहिस्सलाम कुरान की किसी आयत की तशरीह करते हैं, उसके माना को वाज़े करते हैं, उसकी तफसीलात और जुज़ियात बयान फरमाते हैं, उसके इतलाकात को, एप्लीकेशंस को बयान करते हैं, तो फिर वहां शारे होते हैं, शारे इंटरप्रेटर, और वो तमाम मामलात शरीयत के और आकाम जिन पर कुरान खामोश है, साइलेंट है, कुरान मजीद ने एक्सप्लिसिट और एक्सप्रेस कोई वर्डिक्ट, कोई हुक्म, कोई रूल नहीं दिया, कोई कमांडमेंट नहीं दी, और वो सहाबा कराम ने पूछा तो हुजूर सलाम ने ऑन हिज ओन हुक्म दिया है,
और वो हुक्म शरीयत सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अपने फरमान से, सुन्नत और हदीस से बना, वो कुरान मजीद में उसका हुक्म नहीं था। तो इस कैपेसिटी में जब आप फंक्शन करते हैं तो फिर आप शारे हो जाते हैं। शारे शीन अलिफ रे हे के साथ था, और शारे शीन अलिफ रे और एन के साथ है, जिससे शरा और शरीयत बनी है। तो यहां आकर इस्लाम फिर लॉ गिवर हो जाते हैं, लेजिस्लेटर और लॉ गिवर, लेजिस्लेटर से भी ऊपर दर्जा है, लॉ गिवर हो जाते हैं। तो कहीं इंटरप्रेटर ऑफ अल्लाह कमांडमेंट, डिवाइन लॉ के इंटरप्रेटर हो जाते हैं, और कई आकल इस्लाम खुद डिवाइन लॉ के लिए लॉ गिवर और खुद लॉ देने वाले हो जाते हैं। अब इसकी तफसील में इंशाल्लाह आगे अपने वक्त पर बयान करूंगा। तो हम तो हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत का यह दर्जा मुसलमानों के यहां, इस्लाम के यहां, अकीदा इस्लामी में यह दर्जा है, मगर अब इनका कंसेप्ट, जिसकी वजह से हदीस और सुन्नत के इनकार का रुझान पैदा हुआ, इनका कंसेप्ट यह है, वो कहते हैं कि यह तसव्वुर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिया ही नहीं है, और यह बहुत बड़ा बोतान है इस्लाम पर। इसको मैं आगे चल के क्लियर करूंगा रेफरेंसेस के साथ। पहले मैं उनका मफरूजा, उनका हाइपोथेसिस और उनका विजन आपके सामने रख रहा हूं। वो कहते हैं कि सुन्नत से मुराद वो माना है ही नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो माना नहीं दिया जो हम समझते हैं, यानी सुन्नत से मुराद हुजूर का अता करदा शरी हुक्म नहीं है, सुन्नत की गोया लीगल कैपेसिटी नहीं है, और हुजूर सल्लम ने इसको बतौर एक कमांडमेंट के नहीं दिया उम्मत को, और न इस लफ्ज को यूज किया। बल्कि क्या मुराद है, वो सुन्नत के लिटरल माना जो है लुघवी माना की तरफ चले गए। ये खेल है लुगत के, एक एक मैंने अर्ज किया कि एक लफ्ज के बीसियों लुघवी मानी होते हैं, तो ये एक वोकैबुलरी की जगलरी है, अल्फाज की जगलरी है, एक खेल है कि लुगत के मुख्तलिफ माना लेकर उसमें से आप जिसको चाहे मुतय्यन करके और फिर उसके ऊपर 100 लुगत की किताबों के हवाले दे दें, और हर लफ्ज कुरान में भी, हदीस में भी और किताबों में लुघवी माना में भी इस्तेमाल होता है, और अपनी एक मखसूस टेक्निकल और अपनी क्लासिकल सेंस में डेफिनेशन के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। तो अल्फाज का इस्तेमाल एटीमोलॉजिकल भी होता है, लिटरल भी होता है, और स्पेसिफिक उसका माना टेक्निकल भी होता है। दुनिया के हर लफ्ज की चीज की ये दोनों पोजीशंस होती हैं, मगर फकत इस्लामी अकीदे में दरार डालने के लिए उन्होंने सुन्नत के लुघवी लफ्ज को लेकर उसके ट्रेसेस, उसके हवालाजात को ट्रेस कर लिया, और कहा कि सुन्नत अपने अवायल दौर में, यानी पहली निसफ सदी तक हुजूर इस्लाम के जमाने में और खुलफाए राशिदीन के जमाने में, और खास तौर पे सीदना सिद्दीक अकबर, सीदना फारूक आजम, सीदना उस्मान गनी के विसाल तक, और सीदना अली शेर खुदा के दौर तक, वो कहते हैं कि सुन्नत का वो माना शरी था ही नहीं कि इसे सोर्स ऑफ लॉ के तौर पर बयान किया गया हो, जैसे कुरान है और कुरान के साथ सुन्नत को सोर्स ऑफ लॉ बनाया गया हो, मसदर शरीयत बनाया गया हो, यह नहीं था। बल्कि सुन्नत से मुराद मुआशरे के रस्म व रिवाज थे, जिनको ट्रेडिशंस कहते हैं। तो वो कहते हैं कि सुन्नत का माना नॉर्मेटिव कस्टम था, ट्रेडिशंस थी, सोशल ट्रेडिशंस, प्रेसिडेंट्स थे, नजायर, यानी रिवायात जो मुआशरे में तवील जमाने से चली आती हैं, या वो कस्टम और कस्टमरी लॉज होते हैं और उनके कन्वेंशंस होते हैं और उनके ट्रेडिशंस होते हैं, उनके रस्म और रिवाज होते हैं कबाइल के, इलाकाई नस्लों के, सोसाइटीज़ के, जिस पर वो नस्लन बादा नस्लन अमल करते हैं, और वो रस्म और रिवाज जो सोसाइटीज़ में एग्जिस्ट करते हैं, जिनको वो इज्जत देते हैं, एहतराम की निगाह से देते हैं और लॉ के तौर पर एक्सेप्ट करते हैं, एक प्रोटेक्शन होती है उनको। तो वो कहते हैं कि वो नॉर्मेटिव कस्टम्स और प्रेसिडेंट्स और जो ट्रेडिशंस थी सोसाइटी की, उनको सुन्नत कहा जाता था। ये कंसेप्ट इन्होंने, जोसेफ शेख्ट ने अपनी किताब एन इंट्रोडक्शन टू इस्लामिक लॉ, एन इंट्रोडक्शन टू इस्लामिक लॉ में उन्होंने ये पूरा कंसेप्ट दिया है, इसके पेज 17 पर। ये जोसेफ शेख्ट मेरे सामने है, पेज 617, कहते हैं, एट एन अर्ली पीरियड द एंशियंट अरब आइडिया ऑफ सुन्ना
precedent or normative custom reasserted itself in Islam, the Arabs were and are bound by tradition and precedent. Whatever was customary was right and proper. Whatever the forefathers had done deserved to be imitated. This was the golden rule of the Arabs, whose existence on a narrow margin in an environment did not leave them much room for experiments and innovations. In this idea of precedent or sunnah, the whole conservatism of the Arabs found expression. They recognized, of course, that a sunnah might have been laid down by an individual in the relatively recent past, but then that individual was considered the spokesman and representative, the leader, the imam of the whole group. ये उन्होंने बेसिक कंसेप्ट दिया और वो फिर आगे चल के लिखा, वो मैं आगे कोट भी करूंगा, आगे आएगा वो रेफरेंस, मैं ग्रेजुअली पीस मील मैंने जो जो कोट करता हूं उसके रेफरेंस साथ दे रहा हूं। तो इनिशियली वो कहते हैं कि रिवायात को सुन्नत कहते थे, खा वो किसी एक शख्स ने बुनियाद रख दी हो, खा वो सोसाइटी और ट्राइब ने एज ए होल रख दी हो, और वो उस रिवायत से हटकर सोचना गवारा नहीं करते थे, और रिवायत से हटकर सोच को बिदअत कहते थे, इनोवेशन। ओरिजिनल आइडिया सुन्नत का ये था। उसके बाद गोया सुन्नत की कोई तशरीई हैसियत, कोई वजूबी हैसियत और कोई इजाबी हैसियत माजल्ला नहीं थी। जब उसकी वजूबी और तशरी हैसियत ही नहीं है तो ला मुहाला पर उसकी दायमी हैसियत भी नहीं रहेगी, और ना उसके लिए कोई इताअत का तस्वर होगा, ओबीडियंस का, सबमिशन का, ना इताअत मुतलका का तस्वर होगा, ना इतबाए दायमी का तस्वर होगा। और फिर उसके बाद अगला जुल्म उन्होंने ये किया, कहते हैं कि इस तस्वर के बाद अब आप देखें कि इसको हुजूर अलैहिस्सलाम के अमल और शरी हुक्म की तरफ तो रिलेट ही नहीं करते। पहली स्टेज पर सुन्नत का ये माना, और दूसरी स्टेज पर वो कहते हैं कि फिर सुन्नत का अगला माना जो डेवलप हुआ, जब खिलाफत का दौर आ गया और बनू मैया तक का दौर आया, तो जो खलीफा होता था उसकी और उसकी हुकूमत की जो पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज थी, कैलिफ्स ने जो अडॉप्ट की, खलीफा खुलफा ने, हुक्मरानों ने जो अपनी स्टेट रूल्स एंड पॉलिसीज अडॉप्ट की, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज और पॉलिटिकल पॉलिसीज, उनको सुन्नत का नाम दिया गया। ये फिर दूसरा माना उन्होंने अडॉप्ट किया कि किस तरह सुन्नत को वो तश्कील दे रहे हैं अपने अंदाज के साथ, सुन्नत की फॉर्मेशन की हिस्ट्री बयान कर रहे हैं कि पहली इसकी असल ओरिजिन फकत अरब मुआशरे की पैगन अरब सोसाइटी का तवील जमाने के रस्म और रिवाज हैं, और उसके बाद फिर जब कैलिफेट पीरियड आ गया तो खुलफा जो इस्लाम के थे और हुक्मरान, उनकी स्टेट की पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज हैं, उनको भी सुन्नत का नाम देना शुरू कर दिया गया। और उसके बाद इनका क्लेम यह है कि माजल्ला सैयदना उस्मान गनी की शहादत के मौका तक, सन 35 हिजरी में शहादत हुई है सैयदना उस्मान गनी, उसके मौका तक सुन्नत का कोई शरी तसव्वुर एग्जिस्ट नहीं करता था। और जब उनकी शहादत का वक्त आया और जिन लोगों ने घेरा कातिलीन उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु को, उनके जो कातिलीन ने घेरा, तो उन्होंने उस वक्त ये एक मुतालबा किया, एक इल्जाम लगाया कि उस्मान तुम सुन्नत रसूल से और सुन्नत अबू बकर से और सुन्नत उमर से मुनरिफ हो गए हो। अब क्लेम इनका यह है, जोसेफ शेख्ट का और गोल्डजेर का, कि पहली मर्तबा सुन्नत को एक बाकायदा जो शरी तसव्वुर दिया गया और काबिल गिरफ्त अमल बनाया गया, और इसको हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ रिलेट किया गया, सैयदना फारूक आजम की तरफ रिलेट किया गया, ऊपर सैयदना अबू बकर सिद्दीक तक रिलेट किया गया, और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम से रिलेट किया गया। कहते हैं सबसे पहले यह दावा कातिलीन उस्मान ने किया। इस तरह से वो फितना पैदा कर रहे हैं कि वो जो इस्लाम के दुश्मन थे, जिन्होंने मुहासरा किया सैयदना उस्मान गनी का, तो मुहासरा और कत्ल करने के लिए उन्होंने बुनियाद बनाई कि तुम सुन्नत रसूल से हट गए हो, सुन्नत अबू बकर से और सुन्नत उमर से। तो कहते हैं पहली मर्तबा ये कंसेप्ट सुन्नत का इमर्ज हुआ। और उसके बाद दूसरी स्टेज पे फिर वो क्लेम करते हैं कि खारजी लीडर जो खवारिज सैयदना अली शेर खुदा के खिलाफ बागी हो गए थे, बगावत करके अलग हो गए थे, उसने, और उसका नाम अब्दुल्ला बिन इबाद है,
اس نے اموی خلیفہ عبد الملک سے خطاب کرتے ہوئے سنت رسول کی اصطلاح استعمال کی. یہ ان کا کلیم ہے کہ پہلی مرتبہ اب جس نے استعمال کی سنت رسول کی اصطلاح اور سنت نبی کی سنت رسول کی, وہ خارجی لیڈر تھا اس نے استعمال کی عبد الملک خلیفہ کے سامنے. اور بعد ازاں امام حسن بصری نے اپنی گفتگو میں سنت رسول کی ٹرم کو یوز کیا. یہ ایک من گھڑت سٹوری ہے, میں کہوں گا بیہودہ سٹوری ہے, جہالت کی انتہا ہے. انہوں نے کھول کے کھنگال کے نہیں دیکھا. اب اس پر ہم آگے آئیں گے. جب بھی نشست میری نیکسٹ نشست آتی ہے یا اس میں جتنا بھی وقت آتا ہے, میں اس کے اوپر اب اس کے رد میں اس کے جواب میں گفتگو الگ کروں گا. ابھی تو میں پورا ان کا تھیسس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یعنی یہ اتنا بھونڈا کنسیپٹ, بے علمی کا, بے خبری کا, جہالت کی انتہا کا کنسیپٹ دیا ہے. اور پڑھا لکھا سادہ آدمی جب وہ اس کی ریسرچ دے دیتے ہیں, حوالہ جات دے دیتے ہیں, تو سادہ نوجوان نسل کے آدمی متاثر ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیکھو کتنی ریسرچ کی ہے, اور ان کو پتہ نہیں کہ ریسرچ نہیں کی, اپنے سر پہ خاک ڈالی ہے, اپنا منہ کالا کیا ہے. اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جب اصطلاحات استعمال ہوئی تو پھر اسلامی شریعت اور فقہ اور احکام اسلامی کی تشکیل جو ہے اگلا کنسیپٹ جو ہے. اور وہ پھر اس میں کوٹ کرتے ہیں کہ کوفہ میں پھر امام ابراہیم نخعی اور پھر آگے ان کے شاگرد ہیں حضرت حماد بن سلیمان, تو انہوں نے پھر ان کنسیپٹس کو اسی طرح ڈیولپ کیا. پھر ادھر ان کے جو کنٹمپریریز تھے ایک زمانے کے لوگ ادھر مدینہ اور مکہ میں, حجاز میں, انہوں نے بھی اس کنسیپٹ کو ڈیولپ کیا. اور امام اوزائی نے پھر شام کے علاقے میں ان کو ڈیولپ کیا. تو اس طریقے سے کوفہ میں, عراق میں, مکہ اور مدینہ, ان علاقوں میں پھر اس کنسیپٹ کو انہوں نے سنت کے شرعی تصور کو فروغ دیا. اور پھر کیا کیا کہ اس کے اندر اس پیریڈ میں وہ کہتے ہیں کہ چونکہ اسلام پھیل گیا تھا یہاں تک, تو ان لوگوں نے جو اسلام کے فقہا تھے اور اسلام کے جو جورسٹ تھے اور اسلامی خلفاء اور عمراء اور گورنرز, اب ان کو کہتے ہیں کہ انہوں نے پھر اسلام کی پوری فقہ کو, اسلامی شریعت کی وجود سازی اور تشکیل سازی کے لیے پھر پکڑ دھکڑ کی, ادھار مانگا. اور وہ کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں انہوں نے رومن لا سے لیں, کچھ ساسانین لا سے لیں, کچھ جوئش لا سے لیں, میں وہ بھی کوٹ کرتا ہوں. اور اس طرح مختلف سیولائزیشن سے, مختلف تہذیبوں سے, مختلف ثقافتوں سے, مختلف قدیم قوانین کے نظاموں سے انہوں نے ان کے تصورات لیے, ادھار لیے, اور ان میں سے لے لے کر وہ اسلام میں ڈالتے گئے. اور ڈال کے اسلام میں ایک پورا کا پورا وجود شریعت اسلامیہ کا, احکام اسلامیہ کا اور فقہ اسلامیہ کا تشکیل دیا. اور ساتھ ہی ساتھ پھر بنو امیہ کے دور کے جو حکمران تھے, گورنر تھے, ان کے فیصلے اس کے اندر ڈال دیے. ججز کے جو ڈیسیژن ججمنٹس تھی ان کو ڈال دیا, گورنمنٹ کی پالیسیز کو ڈال دیا. تو یہ ساری چیزوں کا ایک ملخوبہ تیار کر کے اس کو شریعت اسلامی اور احکام اسلامی اور فقہ اسلامی کا پورا وجود بنایا. اور بعد میں ان کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ لوگ اس کو قبول کریں, کہ اگر یہ ریفرنس ہو کہ بنو امیہ کے حکمرانوں کی پالیسیز ہیں, اگر ان کے یہ ریفرنس ملے کہ یہ فلاں فلاں غیر اسلامی تہذیبوں سے لیا گیا سامان ہے, اینٹ کہیں سے لی, گارا کہیں سے لیا, بجری کہیں سے لی, سیمنٹ کہیں سے لیا, اور ان مستری مزدوریوں نے مل کے اسلامی شریعت اور اسلامی فقہ کی عمارت کھڑی کر دی. اب یہ کیس جینون نہیں لگتا, کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے گا. لہذا معاذ اللہ استغفر اللہ پھر ظلم کی انتہا یہ کی کہ وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے ان تمام تصورات کو, میگزمز کو, کانسیپٹس کو, لیگل رولز کو, پالیسیز کو جینون بنانے کے لیے, ان کے اندر لیگیلٹی اور ان کے اندر کریڈیبلٹی پیدا کرنے کے لیے معاذ اللہ حدیثیں گھڑی. اور گھڑ کر مختلف صحابہ اور تابعین کے چینلز اور چینز کے ذریعے انہیں حضور علیہ السلام کی طرف منسوب کر دیا. پھر یہ انوینشن اور فیبریکیشن ہوئی, فیبریکیٹ کی گڑی اور حضور کی طرف منسوب کر کے پھر وہ تمام تصورات جو پہلے سے تیار کر چکے تھے ان کو سبسٹینشیٹ کرنے کے لیے حدیثوں کو گھڑ کے تو ان کی بیک گراؤنڈ میں بطور دلیل کے جوڑ دیا, ایویڈنس کے طور پہ جوڑ دیا. اور اس طرح کنیکشن قائم ہو گیا اس تیار شدہ شریعت یا فقہ اسلامی کے وجود کا حضور علیہ السلام کی حدیث اور سنت کے ساتھ. اور فائنلی
वो कॉन्सेप्ट ये देते हैं कि इस पूरे के पूरे काम के मास्टर आर्किटेक्ट इमाम शाफी हैं, मास्टर आर्किटेक्ट। एस्टेब्लिश करने के लिए फिर जगह जगह हदीस और सुन्नत की जरूरत थी, तो वो कहते हैं कि उसको शरी तसव्वुर देकर फिर उन्होंने वो सुन्नत के वो तसव्वुरात थे उनको सुन्नत रसूल बना दिया और पूरा का पूरा कंसेप्ट सुन्नत को सोर्स ऑफ लॉ बनाया। और ये एन जे कोल्सन, इसने तो पूरा चैप्टर लिखा है अपनी किताब ए हिस्ट्री ऑफ इस्लामिक लॉ, ये मेरे पास है, एन जे कोल्सन, इसके पेज 53 पर पूरा चैप्टर दिया है जहां इन्होंने यानी हजरत इमाम शाफी के इस रोल को मास्टर आर्किटेक्ट के तौर पर बयान किया है कि किस तरीके से। ये चैप्टर 4 है। और फिर इसके बाद इससे पहले चैप्टर 2 में पेज 21 में ये कोल्सन ने लिखा है, वो कहते हैं एज लॉन्ग एज मोहम्मद वाज अलाइव ही वाज नेचुरली रिगार्डेड एज द आइडियल पर्सन टू सेटल डिस्प्यूट्स। कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पूरी हयात मुबारक तक तो वो सिर्फ आर्बिट्रेटर ही रहे, डिस्प्यूट सेटल करने के लिए एक आइडियल पर्सन थे। लेटर जनरेशंस, बाद में आने वाली नस्लों ने फाल्सली एस्क्राइब्ड टू मोहम्मद ए ग्रेट कॉर्पस ऑफ लीगल डिसीजंस। बाद में आने वाली जनरेशंस और नस्लों ने झूठे तरीके से कानूनी फैसले और कानूनी मैक्सिम्स और कानूनी जो अहकाम शरी हैं वो माजल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मनसूब कर दिए। एंड द एक्सटेंट ऑफ हिज एक्स्ट्रा कुरानिक लॉ मेकिंग इज द सब्जेक्ट ऑफ द ग्रेटेस्ट सिंगल कंट्रोवर्सी इन अर्ली इस्लामिक लीगल हिस्ट्री। और माजल्ला कि उनकी जो तशरी हैसियत है लॉ मेकिंग की, ये इस्लाम की अर्ली हिस्ट्री में सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी थी। अब ये किज्ब है, ये इत्तेहाम है, ये पूरा कॉन्सेप्ट है। मैंने बताया कि किस तरह ये डेवलप करके, तो तभी तो फिर वो आगे चल के इमाम शाफी को मास्टर आर्किटेक्ट बनाते हैं कि उन्होंने जाके ये पूरा शरी तसव्वुर जो है इसको बाकायदा एकेडमिक हैसियत दी, लीगल साइंस की हैसियत दी। और उन्होंने खल्त मल्त कर दिया है कि किसी को लीगल साइंस के ऊपर बाकायदा किताब लिखना और एक बाकायदा इस्लामिक ज्यूरिसप्रूडेंस के ऊपर किताब लिखना, सिस्टमेटिक तरीके से उस सब्जेक्ट को डिस्कस करना इसको, और बेसिक कंसेप्ट की जो तवील लिगेसी है, कंटिन्यूटी है हुजूर इस्लाम के दौर से, उसमें और इसमें खल्त मल्त कर दिया है। ये वो तसव्वुर था जिसको मैंने इस वक्त आज की गुफ्तगू में मैंने बयान किया। और मैं इसको यहां पर छोड़ता हूं क्योंकि इसकी अगली नशिस्त में मैं इंशाअल्लाह इसके बाकी जो रेफरेंसेस है वो लूंगा। मगर ये जो मैंने अभी तक दो तीन चीजें सुन्नत के माना के हवाले से अर्ज कर दी, उनका रेफरेंस दे के मैं इस बात को आज खत्म करता हूं। तो पहला तो मैंने अर्ज कर दिया कि जोसेफ शैख्ट ने एन इंट्रोडक्शन टू इस्लामिक लॉ ये बयान कर दिया कि नॉर्मेटिव कस्टम्स और जो प्रेसिडेंट्स थे ये सुन्ना थी। उसके बाद सेकंड कॉन्सेप्ट वो देता है, इन दिस आइडिया ऑफ प्रेसिडेंट और सुन्ना, वो तो पूरा बयान हो चुका। अब आगे इस्लाम द ग्रेटेस्ट इनोवेशन दैट अरेबिया सॉ। अब इस तस्वुर में कह रहा है कि अरबों की अपनी रिवायात भी सुन्नत थी और इस्लाम उनके अंदर एक बिदत बन के उभरा जिसकी वजह से वो रिवोल्ट करते थे कि अपनी रिवायात के खिलाफ इस्लाम को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। और वो बयान करता है कि द ग्रेटेस्ट इनोवेशन दैट अरेबिया सॉ हैड टू ओवरकम दिस ऑब्स्टिकल एंड ए हार्ड फाइट इट वॉज, बट वंस इस्लाम हैड प्रिवेल्ड इवन अमंग वन सिंगल ग्रुप ऑफ अरब्स द ओल्ड कंजर्वेटिज्म रीअसर्टेड इटसेल्फ, व्हाट हैड शॉर्टली बिफोर बीन एन इनोवेशन नाउ बिकेम द थिंग टू डू, ए थिंग हॉलोड बाई प्रेसिडेंट एंड ट्रेडिशन ए सुन्ना। दिस एंशंट अरब कॉन्सेप्ट ऑफ सुन्ना वाज टू बिकम वन ऑफ द सेंट्रल कॉन्सेप्ट ऑफ इस्लामिक लॉ। सुन्ना इन इट्स इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट ओरिजिनली हैड ए पोलिटिकल रादर देन ए लीगल कनोटेशन, इट रेफर्ड, आगे वो आगे आ रहा है जिसको मैंने बनु मैया की पॉलिसियों के तक को रिलेट किया, इट रेफर्ड टू द पॉलिसी एन एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द कैलिफ, द क्वेश्चन वेदर द एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट्स ऑफ द फर्स्ट टू कैलिफ्स अबू बकर एंड उमर
should be regarded as binding precedents arose probably at the time when a successor to Umar had to be appointed, and the discontent with the policy of the third caliph Uthman, which led to his assassination, took the form of a charge that he, in his turn, had diverged from the policy of his predecessors and implicitly from the Quran. ये वो पूरा कंसेप्ट के वो आगे पर कहते हैं, in this connection there appeared the concept of the sunnah of the prophet not yet identified with any set of positive rules. जो सुन्ना है हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत, वो कहते हैं पॉजिटिव रूल से अभी तक इसकी शनाख्त नहीं थी. सेट ऑफ पॉजिटिव रूल्स बट प्रोवाइडिंग ए डॉक्ट्रिनल लिंक बिटवीन द सुन्ना ऑफ अबू बकर एंड उमर एंड द कुरान. द अर्लीएस्ट सर्टेनली ऑथेंटिक एविडेंस फॉर दिस यूज ऑफ टर्म, यानी सुन्ना ऑफ प्रॉफिट, सुन्ना ऑफ द प्रॉफिट, इज लेटर एड्रेस्ड बाय द खारिजी लीडर अब्दुल्ला बिन इबाद टू द उमय्यद कैलिफ अब्दुल मलिक. And the same term with a theological connotation and coupled with the example of the forebears occurs in the contemporary treatise which Hasan al-Basri addressed to the same caliph. It was introduced into the theory of Islamic law. Presumably towards the end of the first century by the scholars of Iraq. ये वो पूरा concept और end करता है वो इसके ऊपर. In this way, concepts and maxims originating from Roman and Byzantine law, from the canon law of the Eastern churches, from Talmudic law, from Rabbinic law, and from Sasanian law, infiltrated into the nascent religious law of Islam during its period of incubation to appear in the doctrines of the second century. Okay, this tarike se कि पहली बार वो टर्म शहादत उस्मान पर यूज हुई, फिर खारजी लीडर ने इस्तेमाल की सुन्नत रसूल की, फिर इमाम हसन बसरी ने की, और फिर वो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज को सुन्नत में शामिल करके, और उसके साथ फिर रोमन लॉ की चीज़ों को शामिल किया, फिर बेजेंटाइन लॉ को शामिल किया, फिर ईस्टर्न चर्च जो थे मशरकी चर्च उनके कैनन लॉ को शामिल किया, फिर यहूदी कानून का टैलमुडिक रैबिनिक लॉज को शामिल किया, ससानियन लॉज को शामिल किया. वो कहते हैं ये तमाम चीज़ें जहां जहां इस्लाम फैलता गया तो वहां वहां से मुसलमान अखज करते गए, और इस तरह कहीं की ईंट और कहीं का गारा और कहीं की बजरी ये सारी जमा करके इस्लामिक लॉ, इस्लामिक शरिया और इस्लामिक फिक्र वजूद में आई. और आगे फिर मैं आपको कोट करूंगा नेक्स्ट नशिस्त में, जिसमें वो कहते हैं कि फिर इस सारे सामान को जस्टिफाई करने के लिए माजल्ला सुन्नत घड़ी गई, हदीस घड़ी गई और हुजूर की तरफ मंसूब की गई, इस तरह उनको सब्सटेंशिएट कर दिया गया. ये आज की नशिस्त को मैंने ख़त्म करना चाह रहा हूँ इस तसव्वुर को इलेबोरेट करने पर कि किस तरह मुस्तशरिकीन ने जहर उगला है, और उसकी बुनियादी रीज़न ये है कि वो इस्लाम के किसी भी अपने कमाल को तस्लीम करने को तैयार नहीं है. जब बुनियादी तौर पे इस्लाम से दुश्मनी है, इस्लाम का रिबटल है, इस्लाम के खिलाफ एक ज़हनी बगावत है, तो वो इस्लाम के किसी कंट्रीब्यूशन को तस्लीम नहीं करेंगे, इस्लाम की किसी अपनी ओरिजिनल ब्यूटी को, खूबसूरती को तस्लीम नहीं करेंगे, इस्लाम की अपनी अता करदा किसी खूबी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे. इस्लाम ने अगर उम्मत को या इंसानियत को, इस्लाम ने अपनी तरफ से अखलाक दिया है तो उसे वो ईसाइत की तरफ मनसूब कर देंगे कि वहां से लिया. इस्लाम ने अगर कानून और अहकाम दिए हैं तो उसे, जैसे मैंने कोट किया, यहूदी लॉ और मुख्तलिफ कवानीन की तरफ मनसूब कर देंगे कि वहां से लिया है. इस्लाम ने अगर रूहानियत दी है तो उसे ईसाई रहबानियत की तरफ और हिंदुइज्म की तरफ मनसूब कर देंगे कि वो वहां से लिया है. अगर इस्लाम ने अपना एक फलसफा, अपने अकायद का फलसफा दिया है, एक माबादत तबियाती तसव्वुरात अता किए हैं, तो उसे रोमन्स की तरफ मंसूब कर देंगे कि वो, और इजिप्शियन पीरियड की तरफ मंसूब कर देंगे कि वो उन इजिप्शियन, मिस्री और रूमियों के अपने फलसफों से इस्लाम ने मुस्तार लिया है ये सारा तसव्वुर. अलगरज उनका पूरा का पूरा कंसेप्ट ये है कि कोई खूबी, इस्लाम का कोई कंट्रीब्यूशन उम्मत पर, इंसानियत पर, इस्लाम की कोई अता, कोई एहसान, कोई ओरिजिनल कंट्रीब्यूशन जो कुरान ने किया है, जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने बतौर पैगंबर के किया है, जो हुजूर की सुन्नत और हदीस ने किया है, जो सहाबा ने किया है,
اس کو ٹوٹلی نگیٹ کر دیا جائے اور ان کو غلط طریقے سے ان کے کنیکشنز اور ان کے لنکس ان دیگر تہذیبوں اور ثقافتوں سے ملا کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جائے کہ بعد کے علماء نے ایک صدی کے بعد، نصف صدی کے بعد، دو صدیوں کے بعد باہر کی تہذیبوں اور ثقافتوں سے جہاں جہاں اسلام پھیلا تصورات وہاں سے پک اینڈ چوز کیے اور ان کو جمع کر کے اسلام کی شریعت کا اور اسلام کے فلسفے کا، اسلام کے تصوف کا اور اسلام میں احادیث کا، سنت کا، احکام کا، فقہ کا، اس طرح ان کے وجود تشکیل دیے، گویا سب کچھ اسلام میں ادھار کا لیا ہوا ہے، اسلام کا اپنا کچھ نہیں ہے۔ یہ وہ بنیادی کنسیپٹ تھا اور اس کنسیپٹ میں ان ذہنوں کو متاثر کیا جو نادانستہ یا غیر ارادی طور پر اور ناسمجھی میں آ کر اس کنسیپٹ کو قبول کر کے سنت اور حدیث کی حجیت کے منکر بن بیٹھے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں ہم اس کے پر اگلے حصے پر گفتگو کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔